तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं इनविंसिबल वन। तो दोस्तों ये क्रोनी कंपनी का मेड इन कनाडा फोल्डिंग क्रोनोग्राफ है, ROHS सर्टिफाइड। एंड इसके ऊपर आप चाहे तो लिम्स लगा सकते हैं, नहीं तो इसको ऐसे भी चला सकते हैं। एंड सबसे अच्छी चीज़ दोस्तों, ये ट्राईपॉड पे भी फिट हो जाता है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी इसकी लुक आती है। सबसे अच्छी चीज़ फीट पर सेकंड में ये स्पीड बताएगा। इसके ऊपर से आप पैलेट फायर करेंगे तो ये FPS में स्पीड बताएगा, जो बहुत सही चीज़ है। एंड इसको यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा सही क्रोनोग्राफ है। तो बाय करने के लिए व्हाट्सएप करो या हमारी वेबसाइट पे जाओ। थैंक यू।